public sector access, created over decades, are being sold off. Here too, you all know that some state governments have expressed their opposition. Six airports that have been given up into private hands, and the railways, that is the lifeline of the country, they are also being privatized. There are other announcements like the National Education Policy that should really worry us, because it is a setback, it is actually a setback for progressive, secular and scientific values. And it actually displays, it reveals the insensitivity of what the states have, to what the states have been saying. There are other problems of students and examination. These are also being dealt with uncaringly. Now there are many more issues, and I'm sure you are much more aware of them than I am. So I think I will stop here and hand the meeting over to Mamakazi. Sunil, thank you so much for calling this meeting, especially at this crisis time, and when our students, community especially, they are facing a lot. Even they are totally in their uncertainty, they have their mental agony, they do not know. Government already announced that GE and NEET exam will start from 1st to 6th and 13th. But how they will give the examination, I do not know, because more than 25.50 lakh students are involved. Even more than 4,500 to the centers are already there. Rail is not working properly. Aviation also, there are some problems. Transportation is also not effectively working because of this lockdown system and all this. Now, under this lockdown protocol, when like COVID, a pandemic is going on, then first in the month of April, UGC has sent a letter to the state government that they will defer this exam or they will take some other options. But again, they sent another letter to change that decision, which will harm the students, especially the graduation, post-graduation. And now the G and the NEET, our students and youth, they are very much talented. They are really very brave. They are very bright. And I do not know how they will sit for exam. Yes, I appreciate that government can say that Supreme Court has given the verdict, and that's why government is doing all these things. I have appealed Prime Minister, I have requested, I have sent so many letters, but I can show you that yes, I have sent this letter to Prime Minister because of this NEET, GE and this other exam. And I requested Prime Minister that if the government can review the, government can request the Supreme Court, when students' community are in a serious situation, even some people are facing the depression also, it is a mental agony, then government of India can appeal Supreme Court, Honorable Court, to review the appeal so that students' community, they feel they are not being harassed or they are not being deprived or they are not going for the mental torture or depression, what is going on right now, whatever we are getting the information from the grassroots. And now that is the option is there. Even with the state governments, especially Punjab, Maharashtra, this Jharkhand, Puducherry, then we have the Rajasthan, and also we have the other state government also. Whoever will support, it depends on them, but whoever present is here today. We can also, if the law permits, we can discuss this matter with our senior advocates. There are so many important advocates, us,
they are always helping us. Maybe Abhishek Singhvi or Kapil. Or there are so many. There are so many important advocates in these countries are there. So who are the specially who are experts in this field? We may discuss the matter with them. And Bengal is there. If Punjab Chief Minister can take initiative, Punjab, Maharashtra, Jharkhand, Puducherry, Rajasthan and others, then we can also jointly we can appeal. It may be that Supreme Court may say that we have already given the direction. But sometimes we have seen there are some precedent also that if the position, if the problem is there, if the situation is some sensitive, then of course they always give consideration to the people's voice, students' voice, because students and youth, they are the future, they are the asset of this country. So we also may appeal the Supreme Court. If central government feel not to appeal, then we as a state government, because we are also elected government. This will be my request to all the state government. Let us do it together. Let us go to Supreme Court and let us request them to postpone it for the time being until unless the situation allows students to sit for exam. And more than 25.50 lakhs, it is not a joke. Even there is a system for online exam, but medical, no. From where they will be coming, where they will be going, how they will be going. Even mentally also, they are not prepared for this. Now all the educational institutions are closed. So at this situation, that will be my first appeal to all of you. I am thankful to Shaniyaji for convening this meeting today, because this is a very serious issue. I thought what we discussed about COVID, this is also an important issue. Education issue is a more important issue, and we stand by our student. We salute to our student and youth, and we are stand by our students. Whatever they require the help, we are willing to do it. This is number one. Every chief minister must come forward and we must work together. Number two, what Soniaji said, 100% I can assure you, yes, we are fighting the battle. Whatever they are saying nowadays, in the name of cooperative federalism, the state government is being bulldozed like anything. In every meeting, your chief ministers ask, rather chief ministers, I raised my issue every time. Now state, where the money will be coming? Our tax, we are giving to the central government. They are collecting from state government. Earlier, there is a planning commission. States should have met with the planning commission and they should have decided their policy. Now nobody is there. Now nobody is talking even. GST, of course, from my government, I can tell you, 4,100 crores, I have to get it within the month of May, June, but I have not yet received. So how do we run the government? COVID, the pandemic is going on. And now we are not getting one single paisa. From how we will go for expenditure? We have to give for safe house free of cost, treatment free of cost, medicine free of cost, ventilator free of cost, natural oxygen free of cost, even their ambulance free of cost, everything we are giving free of cost. Even the migrant workers, they came, we gave their ticket, the expenditure. We are trying our best, madam. But the problem is that we are not getting anything. They are saying so many things. Sometimes finance minister said we are giving these thousands of crores, lakhs of crores, but where is the money? The same thing, they are repeating. Even we requested all the chief ministers who are present, they know that FRBM system, you know, madam, there is a FRBM system of financial discipline. We said that when you allow, we said that Japan can use 20% for that purpose, FRBM. They are giving GST, the system. Now America also spending 10% GST for COVID. Now UK is also spending 20% GST for COVID. Now India, it is, I do not know, 1 or 2%. Even we said that, okay, if you give 5% also, 2 to 5%, then allow us without condition. Now they have given condition. I have to go to market for, in the name of so-called reforms, I have to increase the taxes of the people, I have to increase the municipality tax, I have to increase this and this and this, and whatever they will say, they will impose the tax
to us, and then only we will get that money, otherwise no. So where the money will come? Will it come from the sky? I'm telling you that we are trying our best. It's very difficult to give the salary to the workers. No fund is available. It's very difficult. Even the unorganized sector is suffering a lot. The MSME sector to farmers to unorganized sector. Nothing is there, no help. Only big speech is coming up. And if we want to say something, then of course, there are so many agencies. They will be surrounded by us. Let them. Let them, but what to do? Two options are there. Either you fight for the people, and if you don't fight for the people, then there are so many friends, they are just surrounded by us. How they can disturb us? I have not seen in a democracy this type of atrocities. I'm sorry to say, it's most unfortunate part of today. We are facing an acute crisis, we cannot speak. We cannot speak out. We cannot speak freely. The media cannot speak. They are also being guided what to speak, what not to speak. Spending lots of money against us. Now from Facebook to everywhere, the fake news, the distorted news, to damage the opposition, especially opposition who are in the opposition, like anything. So they don't care. Nowadays, I have not seen even other thing I want to tell you, madam, just one thing. After that, other friends will speak out. I have seen after Rajiv's death, when I was a youth minister, that time I started one Rajiv Khel Ratna Award. But Rajiv's name, there was no scheme like this. The other scheme, never they have done it. Even other prime minister also I have seen. Only Indiraji's time I have seen Indira Awas Yojana. Mahatma Gandhiji's name, this Narega. And now every scheme, the condition is state government will give up half funds, central government give half funds. But name of the scheme, they will decide and they will impose. We have to share all the data to them so that they will send letter to every individual. State government is not doing anything. State government is doing faltu work. Nothing is there. Only BJP is working. Nobody is working. This is going on. Horror is going on. So I think it is good that we are sitting here. But today we have to decide regarding our funding, whatever we decide, and our state government, we want our fund should come up. It is our, we deserve it. It is not that we are begging. We are not going for begging. From my state, I can tell you 53,000 crores I will get from the central government. They are not giving us. Even Amphan, you have seen this big cyclone. 1,000 crores they have given only just advance. Nothing is there. Even disaster management fund has been finished. Nothing is there. So this is the situation. Situation is very, very serious. We have to work very hard and we have to take risk also. If they want to arrest us, let them arrest. I don't mind for that. But we have to speak for the people. That's why we have decided for students matter also, madam. If with the state government, I have requested Prime Minister to appeal the Supreme Court. It is yes, government can do it through their Attorney General or their Solicitor General. If they don't do it, of course, from our side, we can appeal Supreme Court. And also we can go for some movement also, the public movement. Everywhere Mahatma Gandhiji's statue is there, there at least on behalf of the students, we can go for a day, dharna, strike, something. That will be my request to all of you. I think I have discussed something. So other state government is also fighting the battle like anything. Now, Shaniyaji, you may conduct the meeting. Why don't you carry on conducting the meeting? You are sitting here, a senior leader. No, I know that you have to go earlier, so you can conduct it quiet and then I'll take over. That is my privilege. I am honored and I am really privileged when you allow us to do it. But I think when you are present here, I think it is better if you can. First name I can announce and then you can do it. All right. I'll be sitting here with you. First, may I request Shibu Sorenji?
sorry, Hemant Saran ji. I have seen his face. Saran ji, bataiye, farmaiye, kya bolna hai? मैं बोलूं? हाँ बोलिए, आपका पिताजी ठीक है ना? तबीयत ठीक है ना? हाँ बिल्कुल बिल्कुल मैम, बहुत अच्छे हैं. ही इज नॉट सिटेड टू वेदांता दिल्ली, ही इज फाइन. बोलिए गहमान जी. मदर फादर बोथ आर पॉजिटिव. यस आई नो, दैट्स व्हाई आई आस्क अबाउट फादर. फादर इज ओके, ओल्ड हेल्थ मेडिकल इश्यूज थे, सो दैट उनको हम लोगों ने ट्रांसफर किया है दिल्ली. अदरवाइज नथिंग. बताइए शिवजी, हेमंत जी, कैसे हम कर सकते हैं? तो शिवू जी का फोटो देखे ना, शिवू जी का नाम याद आता है. मैं सॉरी चाहूंगा भी थोड़ा सा, मैं पहले भी आप लोगों से मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि दीदी को हमने सुना भी, कुल मिला करके उसी तरीके से हमारी बात है. आज की इस बैठक में आदरणीय सोनिया गांधी जी, विभिन्न राज्यों के सभी मुख्यमंत्रीगण, हमारे मंडल जी, सबको मेरी तरफ से आज की इस मीटिंग के लिए बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन के साथ अपनी ओर से प्रणाम जोहार करता हूं. और एजेंडा तो मुझे विशेष नहीं मिला है, लेकिन जो बातें हो रही है प्रेजेंट सिचुएशन को लेकर के दीदी ने पूरी बातें कही, लगभग पूरी लवरेट करके उन्होंने कही है. ये बात सही है मैडम कि देश की स्थिति तो बहुत अच्छी है, नहीं जा सकती है. और एग्जाम एग्जाम को रिलेटेड जो बातें आई, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो हम लोगों को मदद मिलता है उससे जीएसटी का जो विषय आया, वो सारी बातें आ गई. वही हाल कांग्रेस हमारे राज्य में. लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि शायद हम ये कहने से हमें हिचक नहीं होनी चाहिए कि विपक्ष हम लोग थोड़ा सा कमजोर होते दिख रहे हैं, चीजों को बहुत जोरदार उठा नहीं पा रहे हैं. और जिस तरीके से सत्ताधारी आज सारे मैकेनिज्म को विपक्ष के विरुद्ध में यूज कर रही है, ये राजनीतिक समय में फेडरल स्ट्रक्चर के लिए निश्चित रूप से बहुत बड़ा घाटा है. और आपने देखा किस तरीके से ये कोविड के सिचुएशन में भी इतने जो माइग्रेंट लेबर आए, उनको राज्य में आने के बाद लगभग 7 वीक्स इनको लगा कि मजदूरों को बहुत परेशानी हुई. 7 वीक्स लग गया. उसके बाद ये किसी तरीके से थोड़ी बहुत एक्ट उन लोगों ने किया, फिर बाद में धीरे धीरे मुद्दे बदलते चले जाते हैं ये, और लोगों का जो डिस्कशन ऑफ पॉइंट है वो डायवर्ट करके दूसरी तरफ ले जाया गया है. आज मैं जो फील कर रहा हूं, मुझे लग रहा है कि बहुत अंडरग्राउंड बहुत ज्यादा आक्रोश है, विशेषकर युवाओं का तो बहुत ज्यादा आक्रोश है, क्योंकि जिस तरीके से यहां पर जो उनके रोजगार छीने गए, उनके रोजगार चले गए, ये सभी अर्थशास्त्री टीवी में या अखबारों में लिखते हैं, तो लिखने के बाद पता चलता होगा कि देश की वास्तविक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है. और आज मैं शुरू से इस बात के लिए प्रधानमंत्री जी के सामने फ्लैग करता रहा हूं, आज देश में अर्थव्यवस्था की जो हालत है, ये बात तो राज्य सरकार की तो बुरी हालत है ही, जब से जीएसटी इम्पोज हुआ उस समय से समझे कि राज्य सरकारों की ऋण की हड्डी निकाल लिए थे. सारे डिसीजन अब केंद्र सरकार करती है, जो उनको देना है देंगे, जो नहीं देना है नहीं देंगे, अपने स्टेटों को अपने जो उनके एसोसिएट जो स्टेट्स हैं उनको पॉजिटिव वे में देखते हैं, जो हम अपोजिशन में हैं वो कहीं ना कहीं इसमें पार्शलिटी तो बिल्कुल क्लियर दिखता है. इसलिए मैंने कहा है कि जीएसटी जिस तरीके से केंद्र सरकार आज सारा बजट अपने ऊपर ले रखी है, क्यों नहीं राज्य सरकार को भी कुछ बजट के लिए रिसोर्स जनरेट करने के लिए. आज जिस तरीके से रिसोर्स जनरेट करने के लिए जितने भी बेनिफिट कंपनीज हैं, उन सभी बेनिफिट कंपनी को ये देने पर लगे हुए, और अभी सारी चीजों को ये कंपनसेट करने के लिए जिस तरीके से लगातार पेट्रोल डीजल में दाम बढ़ रहा है, इससे महंगाई तो घटेगी नहीं, महंगाई तो बढ़नी तय है. और ये कब तक कंपनसेट करके गरीबों
के ऊपर, मजदूरों के ऊपर, आम जनों के ऊपर ये बोझ डालने में ये समझ से परे है। जब इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की कीमत इतनी बुरी तरीके से गिरी हुई है तो आज हम देश के लोगों को इतने महंगे पेट्रोल डीजल क्यों दे रहे हैं? इसका मतलब स्पष्ट है कि कहीं ना कहीं इन लोगों का एक अपना स्ट्रेटेजिकली मूव है जिससे ये एक रिसोर्स जनरेट राज्य के लिए नहीं, देश के लिए नहीं, बल्कि अपने कुछ जो इनके तथाकथित लोग हैं उनके बैलेंस शीट को सुधारने में लगे हुए। जो मुझे जानकारी पता नहीं सही है कि गलत है, जो नमामि गंगे का जो सफाई अभियान चला 6-7 हजार करोड़ का जो डिसरिपिंग हुआ उसमें तो अडानी ग्रुप ने ही किया। आज वो तो कोई पता भी नहीं कर पाया कि वो पैसा गया कहाँ, अब उसकी कोई जांच भी नहीं हो सकती है। इस तरीके से आज जो भी देश के अंदर लोग अगर थोड़े बहुत कुछ एक्टिविटीज कर रहे हैं वो तो मनरेगा में कर रहे हैं। हमारे राज्य में तो मनरेगा को हमने बहुत जबरदस्त एक्सप्लोर कर रखा है, लेकिन उसके अंदर भी जो कुछ जो फॉर्मूलाज हैं उसमें थोड़ी सी लिबर्टी होने से और आसानी से हम लोग आप तेजी से लोगों को जोड़ सकते थे। लेकिन जो पेमेंट वेमेंट का शेड्यूल है, जॉब ऑप्शन, जॉब जो उसने सेलेक्ट करने का इशू है, वो सब राज्य सरकार को कम से कम फ्री हैंड देना चाहिए कि आप लोग इस तरीके से काम कीजिए, एक बना करके हम लोग उस तरीके से सेलेक्ट कर पाए। और इस तरीके से तो कई चीजें हैं जो बोलने के लिए है भारत, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने खुद इस बात को कहा है कि हमारी कमिटमेंट है जीएसटी लगने के बाद हम आपको सर्टन पीरियड तक कंपनसेशन देंगे। और अभी मुझे लगता है अब चूंकि ये कोविड कोरोना का जो संक्रमण आया इससे तो हम लोग को लगता है कि कंपनसेशन पीरियड का ये पीरियड को ही बढ़ाना चाहिए, कंपनसेशन भी बढ़ना चाहिए और पीरियड को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि हमारे पास तो ऐसे रिसोर्स नहीं है। अभी तो बहुत मुश्किल से हमारे जितने भी कोल ब्लॉक्स है, आयरन ब्लॉक्स है, सब सबको बेचने पर लगे हुए थे, ऑप्शन करने पर लगे हुए थे। ये तो मैं सुप्रीम कोर्ट पर जाकर के चीजों को मैंने रोका और उस पर हम लोग होमवर्क भी कर रहे हैं कि हम अपने रिसोर्स को अपने राज्य के बेनिफिट के लिए कितना यूज कर पाए, रिसोर्स जनरेट कर पाए, ताकि सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए हर एक ऊर्जा की हम मोहताज ना हो, ये हमारा वर्क प्लान में है। और मैडम यहाँ एक और इश्यू है, अभी एग्जाम का जो नीट का है और जेईई का एग्जाम का विषय है, जो लोगों ने इसको दे रखा है नेशनल एग्जाम क्या है एनडीए को जो इन लोगों ने सपोर्ट किया है एग्जाम देने के लिए, ये बात है सही है, एग्जाम होना चाहिए, इसके पक्ष में मैं हूं। लेकिन मुझे लगता है इसी से तू हरी अभी बहुत सारी चीजें जो अभी हम लोग मुसीबत में फंसे हैं, अभी मुझे लगता है इसके लिए तो बहुत कुछ हमारे राज्य में तो स्थिति ये है कि हमारे राज्य में यूपी से भी बच्चे यहाँ पर एग्जाम देने आते हैं, बिहार से भी आते हैं, आस पड़ोस के राज्य के भी लोग एक यहाँ सेंटर डालते हैं। और मुझे जहां तक जो जानकारी मिली है हमारे राज्य को मात्र 4-5 डिस्ट्रिक्ट को इन लोगों ने सेंटर बनाया है, मतलब हमारे यहाँ जो स्थिति होगी डेफिनेटली सारे बसेस खोलने पड़ेंगे, सारे होटल्स खोलने पड़ेंगे, सारे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम ऑन करना पड़ेगा। और जो अभी कोरोना तो मेरे दरवाजे तक आ गया है और उसके बाद जो बच्चे आएंगे, बच्चे अकेले नहीं आते इस एग्जाम, बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ मूव करते हैं और खासकर जो गर्ल्स होती हैं और पेरेंट्स के साथ आते हैं, मतलब वो एक में डबल ट्रिपल करके वो लोग आएंगे, मतलब पॉपुलेशन बहुत बड़ा होगा जिससे संक्रमण उस समय और ज्यादा होने की संभावनाएं भी होंगी। मुझे लगता है इसमें डिले करने के लिए और पूरी सरकार को कुछ फैसिलेट करे केंद्र सरकार, ताकि हम लोग बेहतर तरीके से इस एग्जाम को करा पाए, नहीं तो फिर जो जिस तरीके से इन लोगों ने हर चीज से पल्ला खड़ा है इस केस में भी ये पल्ला खड़ेंगे और सारे राज्य सरकारों के मध्य डालेंगे कि राज्य सरकार की जिम्मेवारी है, राज्य सरकार के पास न वेंटिलेटर अभी हमारे पास उपलब्ध है, न बेड इतना सफिशियंट लोगों के लिए उपलब्ध है, ना हमारे पास वैसे रेस्क्यू सिस्टम हमारे पास इमीडिएट हम जनरेट कर पाए, तो है समस्या तो है ना। लेकिन इसके लिए हम लोगों को लगता है कि ज्वाइंटली कुछ प्रोग्राम बनाना चाहिए, मैं इसके पक्ष में हूँ। विपक्ष की आवाज थोड़ी बहुत कमजोर हमको महसूस हो रही है,
और ये लोग तो किस तरीके से आए थे, कभी सरकार को परेशान करो, कभी उस सरकार को परेशान करो, कभी इस विधायक को परेशान करो, कभी इस मिनिस्टर को परेशान करो, इसी में फंसा करके हम लोगों को माइंड डायवर्ट करते हैं और हम लोग इनके मेन मुद्दे से हम भटक जाते हैं। और इसलिए हम लोगों को थोड़ा सा उनके जो स्ट्रेटेजिकली पॉलिटिकल डाइवर्ट उस पर भी एक कड़ा नजर रखते हुए हम लोग को उनको हिट करने की आवश्यकता है। मुझे नहीं लगती कि इन लोगों ने गलतियां इतनी कर रखी हैं मैम कि अगर हम लोग सही तरीके से सही प्लेटफॉर्म पर बातों को रखें तो मुझे लगता नहीं है कि हम लोग इनको ये करें। अब जैसे इन लोग सब आत्मनिर्भर भारत के नाम पर जितने भी जो प्रॉफिट कंपनीज हैं सबका प्राइवेटाइजेशन करने के लगे, खासकर रेलवे का, रेलवे थ्रुआ रेलवे करने की वजह से कितने लोग अनएम्प्लॉय होने की स्थिति पर आए हो गए और कितने लोग डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में बेरोजगार हुए वो तो आप सब लोगों को मान लो। अभी भेल गेल एनटीपीसी से इन सबको बेचने की तैयारी चल रही, कैसे चलेगा? फिर हम लोग किस और देश को ले जाना चाहते हैं? और वैसे भी अर्थव्यवस्था पर खड़ा होने के नाम पर तो कहीं मुझे दूर दूर तक तो दिखाई नहीं दे रहा, इतने सरकार पैसे रिजर्व बैंक से निकालती है, आम लोगों को तो मिल ही रही, ना फैक्ट्री चल रही है, ना छोटे चल रहे हैं, ना मिडिल क्लास इंडस्ट्रीज कर रही है, लेकिन जरूर दिखता है। और ये कौन सा इकोनॉमिक है ये मुझे समझ में नहीं समझ में आता। कोई इंडस्ट्री चल नहीं रहा, रोजगार हो नहीं रहा, आर्थिक संक्षेप बड़ा टैक्स रहा, ये कहां का फॉर्मूला है? ये कौन आत्मश्वास नहीं बताता? ये आप जितने भी आज देश की स्थिति को बताने वाली संस्थाएं हैं, चाहे वो क्राइम रिपोर्ट हो, चाहे डेवलपमेंट ये हो, वो सारी संस्थाएं आज बंद हो गई है, कोई भी रिपोर्ट केस नहीं है, किसी भी देश की स्थिति नहीं चलता है। कैसे हम लोग चीजों को आगे दिशा दे पाएंगे लोगों? इसलिए थोड़ा सा हम लोग मैडम आपने अच्छा पहल किया है और हम लोग मजबूर भी हैं कि हम लोग मिल नहीं पा रहे हैं, लेकिन अब हम लोग को लगता है कि मिलने के लिए और या तो जिस तरीके का कोई प्लेटफॉर्म बना करके हम लोग रेगुलर एक सीटिंग करें ताकि हम लोग को इनके जो षड्यंत्र है इसको हम लोग बिल्कुल जवाब दे पाए। इसलिए और इन्वायरमेंट ये का भी इश्यू से लोगों ने अभी जो नया ये किया है, मैं थोड़ा सा इसको मैं आपको फ्लैग करना चाहता हूं। इन लोगों ने जो नया अमेंडमेंट ईआईए का जो इन लोगों ने किया है, जो पब्लिक डोमेन पे इन लोगों ने रखा नहीं था, लगभग 20 लाख लोगों ने सजेशन दिए हैं। इसमें जो मेजर इन लोगों ने चेंजेस किया है पोस्ट सेक्टर एनवायरमेंट क्लियरेंस का, मतलब ये तो डिजास्टर होगा राज्यों के लिए। आर्बिट्रेरी एक्सपेंशन जो मेजर प्रोजेक्ट्स हैं इनके जो है, और इंस्पेक्शन ऑफ पब्लिक जो पब्लिक हेयरिंग को इन लोगों ने खत्म कर दिया है, ये पूरी तरीके से मैडम हमारे लिए तो राज हमारे जैसे माइनिंग स्टेट्स के लिए तो बहुत बुरा है और इनकी तो हमारी बिग नजर पड़ी हुई है हमारे स्टेट में। मैं तो अपोज कर रहा हूँ, लेटेस्ट देखते हैं कब तक हम कर पाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं ये लोग कभी कभी डराने धमकाने का भी काम करते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हमें इन सब चीजों पर भी जो है बात रखनी चाहिए। इस तरीके की मैडम हम तो बातें बहुत है, लेकिन आप लोग सीनियर लोग हैं, आपको ज्यादा एसेस करते हैं, आप लोग देख रहे हैं और बिल्कुल हम आप लोगों के साथ हैं। आप लोग बेहतर प्लानिंग कीजिए और प्लानिंग होनी चाहिए और जोरदार होना चाहिए, मेरा ये मानना। धन्यवाद। यस मैडम, यस I am told that Thackerayji has to go. Yes, yes. Very soon, so perhaps he should speak and then go. आप बोल दीजिए ना उधम जी। हाँ, दीदी इधर से। आप बहुत बढ़िया फाइट कर रहे हैं, आपको कंग्रेचुलेशन। कंग्रेचुलेशन। गणेश चतुर्थी, गणेश चतुर्थी। हाँ। पहले तो मैं आपका अभिनंदन करना चाहता हूँ, फिर से आपने पार्टी की कमान संभाली है और बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ आपको। आज का जो विषय है, मैंने मानता कि जितने सारे हमारे साथी मुख्यमंत्री जी है, किसी का भी मत इससे अलग होगा, सब सारे एक ही स्थिति से गुजर रहे हैं
और लड़ाई भी चल रही है। हेमंत जी पहले जैसे आपने जो बात कही, हमें तय करना चाहिए, एक बात तय करना चाहिए, डरना है कि लड़ना है? लड़ना है, लड़ना है। पहला पहला ये देखो, मैं तो यहाँ पर चर्चा होती रहेगी, पीते रहेंगे, चाय पीते रहेंगे, जो भी कुछ जा आपके यहाँ आएंगे तो आप जो चिड़ेंगे आप खाएंगे, हमारे यहाँ आएंगे तो बिल्कुल मतलब नहीं है। लड़ना है तो लड़ना है, फिर जो होगा होगा, और हमारा तो यही है सत्य में वजह से, ऐसे तो ये नहीं आज तक कभी सत्ता में वजह से नहीं है, सत्य में वजह से। तो लड़ना है तो लड़ना है। आम आदमी क्या होता है, आम आदमी की ताकत सबसे बड़ी होती है, उसका आवाज सबसे ऊंचा होता है, और वो अगर कोई दबाने की कोशिश करे तो उसकी आवाज उठानी चाहिए और वो हर सबसे ले सकता है। दो तीन मुद्दे जो मेरे पास आए हैं, एक तो जीएसटी की बात, दीदी आपने जो कही वही सारी लोगों की स्थिति है, लगातार ये जो पूंजी है बढ़ती जा रही है दिन ब दिन, एक एक महीना जैसे आगे आगे निकल दिन आगे निकल जा रहे हैं, केंद्र से आने की जो जितने पैसे है उसमें बढ़त हो रही है, लेकिन मिल नहीं रहा है, मिल नहीं रहा है। मैंने आज जानकारी दी, बीच में बीच में आप क्या करेंगे, कल लिख करेंगे पत्र लिखो, और जब भी हमारी वीडियो कॉन्फ्रेंस होती है आपने देखा होगा, मैं कोशिश करता हूं कि हमारे जितने बाकी सारे दुख है वो उस स्वाद में नहीं कहता हूं, जो भी कोविड के बारे में होता है कोविड के बारे में कहता हूं, अन्यथा बीच में बीच में हम कल तो लिखते रहते हैं, कभी जवाब आता है कभी आता नहीं, जवाब आता है कभी पैसे कभी आते हैं, एप्रिल से तो क्या आए नहीं है। तो ये स्थिति आज के दिन हमारे सबकी है, लड़ तो सभी रहे, कोविड के साथ लड़ रहे, अपनी ही सरकार है, इसलिए हम विपक्ष में, विपक्ष का मतलब क्या है, विपक्ष का मतलब ये नहीं कि किसी पार्टी का हम भूला चाहते, इसलिए हम भी आम आदमी के उसके हम रिप्रेजेंटेटिव है, हम भी कुछ हमारा अधिकार है। आज कहते होते कि राजीव जी की बात करें तो उन्होंने पंचायत राज, वो एक बात कही थी, पंचायत राज का मतलब क्या है कि जो भी सत्ता होगी उसको छोटे छोटे इसमें केंद्र में उनका अधिकार दे। आज क्या हो गया, आज सबके जो अधिकार है एक आदमी का अधिकार है, फिर हमारी स्टेट गवर्नमेंट जो है, हमारा राज्य सरकार का मतलब क्या है, क्या कभी आगे जाकर ऐसे हो जाएगा कि राज्य सरकार की जरूरत ही नहीं रहेगी, एक ही व्यक्ति देश चलेगा और हम सारे हाँ में हाँ खड़ा करेंगे, ये नहीं होगा। फेडरल स्ट्रक्चर जो है वो उसको डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जी ने उसको ध्यान में रखकर हमारी घटना बनाई है, और उस घटना में जो भी अधिकार सबको दिए हैं उसका अगर हम आदर नहीं करेंगे तो फिर हमारे डेमोक्रेसी है कहां। तो डेमोक्रेसी की बात अगर हम करें तो डेमोक्रेसी में सबसे ऊंचाई पर है हमारी घटना, और उसके फेडरल स्ट्रक्चर की जो बात की गई है उसको तो उसका उसकी रक्षा करना, तो सरकार चला नहीं, हम सरकार को चलाना हमारा कर्तव्य है, लेकिन घटना का रक्षित करना वो भी काम। तो इसीलिए जीएसटी के बारे में भी मुझे लगता है कि क्या उसके ऊपर भी फिर विचार करने की आवश्यकता है कि पहला जो स्ट्रक्चर था, हो सकती है बात कुछ बात हो सकती है, कुछ अगर कुछ बदलाव लाए अच्छा भी हो सकता है, बदलाव लाए तो गलत भी हो सकता है, अगर गलती हो सुधारी भी जानी चाहिए, सुधारने की आवश्यकता हो तो उसको स्वीकार करकर आगे जाना चाहिए। तो एक बात तो मैं मानता हूं कि केंद्र से पैसा कितना आना बाकी है वो तो है, लेकिन क्या ये जो स्ट्रक्चर पहले था वो और आज का जो है इसके बीच में कुछ रास्ता निकलना चाहिए कि पहले था वो सही था, इसके इसके ऊपर भी हमें सोचने की आवश्यकता है। एग्जाम की अगर बात करें तो मैंने तो शायद जून में हमने एक डिसीजन लिया, जो फाइनल ईयर है जितने सेमिस्टर हुए हैं उसको एग्रीगेट करकर मार्क्स दिए गए, और हमने कभी ये नहीं कहा कि हम एग्जाम नहीं लेंगे, लेकिन जून महीने की अगर हम बात कर रहे थे तो मैं कह रहा हूं तो जून की स्थिति और आज की स्थिति, आज कोई 1,000 भरा है, और हमारे शहर में ठीक है, हमारे मुंबई में तो हमें कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, काफी कंट्रोल में आ ही रहे हैं, देखिए और कुछ जगह वो फैल रहा है, कोरोना थोड़ा थोड़ा फैल रहा है, तो जून से आज की बात करें तो आज ज्यादा फैला हुआ है, तो जून में अगर हम परीक्षा लेने की स्थिति में नहीं गए तो आज ये जब संकट बढ़ गया तो हम कैसे परीक्षा ले सकते हैं, कैसे ले सकते, और इसलिए हमने स्टेट गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि जितने सेमिस्टर हुए उसको एग्रीगेट कर मार्क्स दिए जाए, बच्चों का जो भविष्य है उसके साथ खिलवाड़ नहीं होनी चाहिए और रुकावट भी नहीं होनी चाहिए, इसलिए हम उसको पास कर देंगे और बाद में जब भी संभव हो हम एग्जाम जरूर देंगे, और
किसी बच्चे की ऐसी धारणा होगी कि अगर एग्जाम होता तो मैं ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकता था, तो वो उसकी मर्जी, वो उस एग्जाम वो दे सकता है, फिर एडवोकेट किए हुए बात और एग्जाम में मिले हुए बात चुनना उसका काम है। तो मैंने कभी कभी ये नहीं कहा कि हम एग्जाम नहीं देंगे, लेकिन आज के दिन ये स्थिति नहीं है। और जैसे कई बाहर के देशों की ओर हम देखे, मैंने भी इसकी खबर पढ़ी थी, यूएस में उन्होंने स्कूल खोल ली और ऑलमोस्ट 97,000 बच्चे 1,00,000 के आसपास संक्रमित हो गए। क्या करेंगे ऐसे व्यक्ति की हमारे यहां रही है? हमने उद्योग तो मई महीने में ही शुरू कर दिए, आज भी हमारे यहां जो लिखा था सबसे डेंस पॉपुलेटेड एरिया है मुंबई क्रिकेट पूरा तक, वहां हमें लॉकडाउन है जरूर है, लेकिन आहिस्ते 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 हम उसको खोलते जा रहे हैं। मिशन बिगिन अगेन तो आहिस्ते आहिस्ते खोलने के वक्त शायद कुछ लोगों को ऐसे लगता होगा कि हम काफी स्लो जा रहे हैं। स्लो ठीक है, वो ट्रांसपेट और वो खरगोश उसकी तो कहानी सबको पता है, जन्म अधिकार कुछ फायदा नहीं होता है। आहिस्ते कदम जाए लेकिन ठीक से जा रहे हैं, तो जो कदम हम आगे बढ़ाएंगे उसको वापस लेने की आपत्ति हम पर नहीं आनी चाहिए, तो समझकर हम आगे जा रहे हैं। तो सारी चीजें हम खोलते जा रहे हैं, ऐसे हम खोलते जा रहे हैं। स्कूल, मैंने स्कूल के बारे में भी यही कहा कि स्कूल शुरू कब होंगे, स्कूल शुरू नहीं करेंगे लेकिन एजुकेशन शुरू करेंगे, तो चाहे ऑनलाइन हो या कुछ भी हो, ई लर्निंग हो, तो इसके इस विषय पर भी हम काम कर रहे हैं। जो बात मुझे दिखाई दे रही है एनवायरमेंट की जो बात रहेगी वो मैं बता देता हूँ। हमने तो एक लेटर दे दिया है जावड़ेकर जी को, वैसे तो आदित्य ने दो चार दिन पहले प्रधानमंत्री को लेटर दिया है एजुकेशन के बारे में, और उसमें आदित्य ने लिखा है कि ये जो एजुकेशन एकेडमिक ईयर है जैसे फाइनेंशियल ईयर वो आगे बढ़ाया है, एकेडमिक ईयर भी क्या हम जानवरी से शुरू कर सकते हैं? क्योंकि आज तक देश की अगर बात करें तो हर राज्य की स्थिति अलग अलग है, कुछ राज्य नसीब वाले हैं और नसीब वाले रहे कि जहां उनके इसका ये संक्रमण का हुआ होगा अच्छी बात है, लेकिन आज के लिए हमारे यहां कोई स्थिति नहीं है, हमारे यहां बहुत ही केयर में हमें आगे जाने की आवश्यकता है। उसके लिए आदित्य ने कहा कि एकेडमिक ईयर आगे करेगा, चाहे उसको करेगा। तो वैसे ही एनवायरमेंट की बात करें, अब क्या करते हैं विकास के लिए, हाँ चाहिए विकास, हम तो सरकार इसलिए सरकार में आए कि विकास के लिए आए, कुछ लॉकडाउन परमानेंट लॉकडाउन करने के लिए हम नहीं आए, हम तो विकास के लिए आए। और आप सभी को याद होगा लगभग हमारा सेशन तो उसी दरमियान चलता रहता है, मार्च महीने में हमारा महाराष्ट्र का सेशन चल रहा था, बजट हमने टेस्ट किया और दो चार दिन में हमें सेशन समाप्त करना पड़ा क्योंकि हमारे यहाँ कोरोना शुरू हो गया, सबसे घर में बैठे वर्क फ्रॉम होम और ऐसी बात मुलाकातें होती रही। तो विकास के लिए हम तो सरकार में आए हैं, लेकिन विकास का मतलब ये नहीं कि जहां चाहे हम हमारी मर्जी कुछ भी करें, जैसे मैं तोड़ लो और वहां से कुछ भी तोड़ दें। और इसलिए खासकर कर हमारे विदर्भ से एक जाने वाला रेलवे का एक रूट है अकोला खांडवा, वो मध्य प्रदेश जाता है, तो जाता है बीच हमारे जंगल से मेघाट जो टाइगर वहां जंगल है, तो हमने उसको उनको ये कहा कि अल्टरनेट कुछ करेंगे और बीच जंगल से ये रास्ता जा रहे हैं तो हम घुमा कर लेके जाएं तो ज्यादा बस्ती ज्यादा लोगों को इस्तेमाल होगा, तो कुछ ना कुछ सोच समझ कर करना चाहिए। आसान उत्तर आप जरूर निकाल सकते हैं लेकिन आगे जाकर हमें आपत्ति आ सकती है, तो ये सारी बातें हमारी होती रहती है। लेकिन दीदी आपने जो बात कही कि हमें मिलते रहना चाहिए, जब भी कोई आपत्ति आती है तो हम बालम बात करके इकट्ठा आते हैं, क्यों आपत्ति की जरूरत है हमें इकट्ठा लाने के लिए, आपत्ति के बिना भी आप मिलते रहना चाहिए। अगर हम हमेशा साथ रहेंगे तो आपत्ति की क्या हिम्मत है हमारे साथ आए, हम हमेशा साथ रहेंगे तो आपत्ति भी घर पर रहेगी, अरे ये तो इससे इनके नजदीक जाए सकता है, आपत्ति को खतरा महसूस होना चाहिए हमें भी। और ये जो बात हम लोग कर रहे हैं ये कॉमन मैन की बात है, जैसे जीएसटी की बात है, पैसा आएगा नहीं तो हम पैसा कैसे करेंगे? जैसे आपने कहा कि सारी बातें हम तो फ्री दे रहे, ट्रीटमेंट भी ले रहे, ये दे रहे, वो दे रहे, अभी सितंबर से लेकर वो केंद्र से जो पीपी वेंटिलेटर जो आने वाला था आ रहा था वो भी बंद होने जा रहा है, वो कभी मैंने पिछले प्रधानमंत्री के साथ कॉन्फ्रेंस में मैंने उठाया था, एक एक टिकट के वो बंद करते जा रहे हैं और हमारे यहां हमें देने की आवश्यकता हो रही है, जरूरत पड़ेगी। तो ये सारी बातें हमें सोच समझ कर एक प्रोग्राम बनाना चाहिए, उसका मिलकर हम जाएंगे केंद्र के सामने जाएंगे, ठीक है हमारा अधिकार है, हम भीख मांग नहीं मांग रहे,
जो बात आपने कही वो सच है, जीतने वाले हमारा अधिकार है, हमारी जनता का अधिकार है और हमारी जनता ठीक है अभी भी होती है और खासकर प्रधानमंत्री जी की पूरी वोट है, मतलब ये जनता कोई अभी वोट देने वाली जनता भारत का ही है और वहां उसको वोट देने वाली जनता यहां की है, इसके बाद की एक ही जनता है, जनता तो वही है लेकिन हम करें तो पाप और वो करे तो पुण्य, ये नहीं हो सकता, ये नहीं होना चाहिए। और इसलिए मैं कहता हूं कि सोच समझ कर प्रोग्राम होना चाहिए, देखते तो रहना चाहिए, जब भी मौका मिले तो बिना मास्क, आज तो मैं बिना मास्क आपके साथ से बात कर रहा हूं क्योंकि मैं मेरे घर पर बैठा हूं, हेमंत जी आदि और सारे साथी करके हम आपने अपने घर पे, लेकिन उस दिन की हम सामना करते प्रार्थना करते कि जल्द से जल्द ये कोरोना का संकट टल जाए और हम खुलेआम एक दूसरे के साथ एक आमने सामने बैठकर बात कर सके। मुझे तो इतना ही कहना था, जो भी हमें करना है सब साथ मिलकर करेंगे, जनता की आवाज है वो कोई दबा सकता नहीं और दबाने की अगर कोई कोशिश करे तो हमारा कर्तव्य बनता है कि वो आवाज और ऊंचा करे। तो सुनिए जी आपको मैं अभी धन्यवाद दे रहा हूं आपने मुझे जल्दी बात करने के लिए इजाजत दी और मैं सब से क्षमा चाहता हूं, थोड़ा मेरी कैबिनेट अभी शुरू हो जाएगी तो इसलिए मैं इजाजत देना चाहता हूं, इजाजत रहेगी आप सबकी को कैबिनेट के लिए मैं जाऊंगा और सबको मेरी शुभकामनाएं, साथ है और साथ में रहेंगे, साथ में लड़ेंगे। थैंक यू वेरी मच, जय जय महाराज। सुनिए जी ये बात तो ठीक कहा है कि हम लोग ने प्रोग्राम हमको लेना जरूरी है कि किसी को भी स्टेट में कोई प्रॉब्लम होता है, दिक्कत होता है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को, एक क्या करते हैं पूरा चीज को डाइवर्ट करके सबको अलग अलग करके रख देते हैं, बट वी मस्ट रेज आवर वन वॉइस, नहीं तो देश में क्या होगा और कोई पॉलिटिकल पार्टी रहेगा ही नहीं। अभी तो आपका पार्टी का गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून मैम, फेलो चीफ मिनिस्टर्स गुड आफ्टरनून मैम, आई थिंक शुरू करें एज द रूट ऑफ ऑल इवल इज दिस कोविड एंड द कोविड सिचुएशन इज बैड, इट्स गेटिंग वर्स, जैसे मैंने आपको बताया था that we are likely to reach a peak by mid-June September and आज हमारे 44,000 cases हैं जो हो चुके हैं जिसमें से 29,000 have been cured and sent back, but this 44,000 is likely to go up to 110,000 by the 18th according to our doctor's team that is handling this situation. I am worried more about this case of deaths. We have had 1,178 deaths, 49 yesterday, and the possibility is that the predictions are that up to 3,000 we will go by this road September. Now in a scenario like that, when we are to peak, what my colleagues from Bihar and Jharkhand and Maharashtra and Bengal have said, we are in the same scenario. We are today in a situation where the finances of our states are completely down. I can tell you that I don't know what the today statement has come from the finance minister that the GST is going to be on schedule, but my finance minister has gone from Punjab today to Meter, and let us see what happens there. But what information we have received just now is that they have taken the opinion of the Attorney General, who says that according to sources, the Attorney General has opined that there is no obligation on the central government to pay the GST compensation shortfall to the states, and GST Council has to decide on ways to make up the shortfall in compensation fund. Now, if we are not going to get compensation, and we are not going to get our GST, and as of now, the situation is this, that my own state is down. My own revenues are down in GST by 38%, VAT minus 31%, state excise just 1% positive, taxes on vehicles minus 63%, this is compared to last year, and stamps and registration minus 41%, electricity duty 25%,
this year, financial year, will be ending with something like 25,000 crore deficit. I don't have money. I don't have money to run. For Corona, we have already spent nearly 500 crores. Government of India gave us 101 crores, and they're going to, they say that they're going to give us 30 more. And this thing is going to, it's growing. From our cities now to going into the villages, and we are going to be into a serious financial crisis. How do we handle this? This is one thing which I'm going to say. And I agree with what Mantari says. And I think all of us should collectively go and see the Prime Minister and go and tell what we think of what the situation is like. And he, after all, he's the Prime Minister of the state. He has to give a, we've given all the powers of taxation to him through the GST. If we have all our taxes which we used to collect are now to be collected by him, and now they're saying that they may not be able to pay, they don't have the equipment to give it to us, then how do our states run? So we've got this sort of scenario which is developing, which is compensation they are paying in GST up to March. But 2 quarters they haven't paid. So we've received 6,900 up to March, and in the last 2 quarters we are due 7,000 crores, that's not paid. And they are never going to be paid according to their commitments, which they are making. We have asked that the revenue deficit grant be allowed, on 55 finance commission should be allowed for the year 2021 they are giving it, but for the next 4 years as well, that they are not agreeing to. The government of India should try a liberal financial system for the decrease in revenue collection for COVID-19, that they are not agreeing to. Punjab, as I said, will receive about 500 crores left and 102 crores from them. They said 30 crores more, and we have spent nearly 500 crores. And that this figure is going to go higher and higher. And when we started off COVID in March, we had 200 tests a day. Now we have 25,000 tests a day. And by the end of this month, we'll be going to 30,000 tests a day. Now, every time, of course, that takes a number of figures up. But what does it mean? It means that Corona is there. And it's only showing up in the tests. And once you go to the 30, it's going to move further up. But now, things are bad. I've had to now. I got when in the primary and secondary sectors, we are under control. In the tertiary sectors, we are under control. We have to now somehow put a block on this that is happening and the growth that is taking place. So what I have had to do is I have to clamp down certain areas to keep this under control. I even have today. There are people which are 499 are today under oxygen handling in the being administered oxygen in the hospitals, and 55 are on ventilators. 10 were yesterday added to this, and 85 yesterday were ordered added to oxygen. So you see the figures how they're going. Every day I see these figures, and it sort of are figures that are unacceptable to me at least. And I want to do what we can to do this, but it has to be a combined effort and on the part of the government of India to give us this resource, because the resources states can't manage. Look at Maharashtra, what a big state it is. Look at Bengal, what a big state it is, and the chief ministers are giving their views. And we are a tiny state, we are 2% of the country, we are a small state, and we have all these problems, and these problems are continuing, because I'm getting people coming in from overseas and then people coming in from other states that are affected. I am getting nearly 8,000 vehicles which are moving into Punjab every day, and my figures are going up and up and up because of this. Spreading is taking place, and I don't think the government of India seems to be at least interested in the least in what we are doing. What we are. I've written to the Prime Minister, I've written to the Home Minister, I've written to everyone who matters, and that is it. We have never had a reply on this issue. That's the financial situation. Our finance minister is constantly in touch with Mrs. Sitaraman, and there also we are not getting any commitments. So these are the things we have to do. Man, this is something that I think if we combine to it, and Mantari has suggested another thing. On education. Now education is a problem as well. We have in schools what we have done is that anyone who has passed the pre-exam, for instance, we are promoting. We are not getting them there. The reason is very simple. If in September I am going to touch a peak, how can I get my school soon? How can colleges function? We have written to the Prime Minister 3 times
on this issue of university grants commission being told to hold the other college exams to delay them or to let the students be passed. We are told no. Now, I think if, as Mr. has suggested, all of us, but the states, take this up combined with the Supreme Court and fight it out there, and let's try and see that the Supreme Court, which has so far given a negative opinion, may on a review petition, may listen to us. Because we are all concerned, we would like to have the exam, we would like the children to pass. But how can I bring the children to school when I'm running a crisis in the state because of this COVID? So this is something that we cannot do. We have written to the UGC. My vice-chancellors have written to the UGC. The Guru Nanak Dev University vice-chancellor has been in the UGC. He knows all the people there, he needs to talk to them, but they don't agree, and therefore Supreme Court has given. But I'm sure if we all go combined to that, this can help. We've done that for the schools, now colleges, and the other one is that you mentioned about the professional examinations. NEET and IT and the JEE, Common Law Aptitude Test, etc. These can be done online. Nobody is saying that it shouldn't be online. They can be done online, and I think government of India should agree. It's been happening in the past, it's happening now all over the world, but not happen here. That's not what I'm talking about. I'm talking about our colleges and schools, our colleges and exams, the BAs and MAs and whatever they are, that's at the university level. So this is basically what we are now. Thirdly, for me, which is a very important issue, I have 378,000 SC students in the state. I'm the largest population of SC population in any state. We are 32%. No state has about 32% SC, other than us and not us. And we used to, the government of India used to give us a certain grant for their post-matric scholarships. Now they told us, and post-matric scholarships, what has cost us is about 720 crores a year, which they used to give us. Now they say that you spend up to 800 crores and anything more than that we give. When we don't have anything more than that, and we only want that 720 crores to come to us. If you are not going to give me for my SC students, and how do my post students go to school and study? Now this is something which I find is a very strange thing. That you are not even willing to contribute to the SC students of my state. I don't have money sometimes to even think I could take sometimes how I'm going to pay my salaries. How am I going to pay various compensations or various commitments that the state will make? And then on top of that, you try to trust this also on us. I would like all my children to be educated, and that 32% is 1/3 of Punjab. How can I just leave them out? And I don't think the government of India has any business to cut it out for the poor families and for the deceased families of the state. So this is another issue which I want you to mention. And finally, ma'am, there is new education policy as well. Now, they have not consulted us. I don't think they consulted any of my colleagues also. They have just come and thrust the education policy on us without us knowing what they're planning, without us knowing what is going to cost us, without us knowing whether it suits us or not. What suits us may not suit Assam, may not suit Kerala. We have a different, every state has its own system of these education policies. So I would like that we are going to look through this. We are going to be putting up a committee to look into it. Why do you trust in us? What is the impact it's going to have on our education? What's the impact it's going to have on our finances? And then only we can answer this. But this is something another, I think it affects the other states as well to consider this issue. And lastly, ma'am, just to give you some information which is better, but we'll just arrive. The after tomorrow, our Vedan Sabha is starting. And we have said that every worship, including the Chief Minister downwards, every MLA must have his COVID test done. A few were done today, and 23 of my MLAs are positive as of today. Now these tests are going to continue tomorrow and day after tomorrow. Now you can imagine that if these are the state of my legislators and ministers, what is the situation in our state? So therefore, it is my request to you that I think we should collectively meet and go and see the Prime Minister and
our party, like Thakur ji and Hemant ji and also Mamta ji, who come along with us. And let us force this issue and inform him that we are not asking for anything out of the moon or out of the blue. We are asking for something which we think every state must get their state through and our state through. And so that we can at least move forward and try and get over this crisis which is in Helsinki itself. Thank you. Amarendra ji, just 1 minute, Madam Sonia ji. अमरिंदर जी, अगर वो परीक्ष एग्जाम के लिए सुप्रीम कोर्ट में अगर आप लोग स्टेट मिलके रिव्यू कर सकता है तो क्या आप इसको मानेंगे? मैं तो आपके साथ चलूंगा। तो हम लोग एक साथ में इसको तो रिव्यू पिटीशन तो हम कर सकते हैं अगर सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं चाहते हैं तो। ऑल वी आर प्रेजेंट हियर, एटलीस्ट वी कैन ट्राई। मैंने तो रिक्वेस्ट किया ममता जी, ऑल ऑफ अस, यस यस, दीदी सर, मुझे लगता है कि कोर्ट जाने से पहले एक बार पीएम यहाँ चला जाए या प्रेसिडेंट यहाँ चला जाए, देन मुझे लगता है ये इससे बता रहे पीएम का इलेक्शन एग्जाम दैट वी हैड इन सितंबर। सितंबर तो कब से हाँ, सितंबर से शुरू किया। इफ यू वोंट आस्क फॉर टाइम द प्राइम मिनिस्टर कभी दो दिन विभाग के नाम मिले तो फिर कैसे करेंगे? फर्स्ट सेप्टेम्बर को एग्जाम है यार। प्राइम मिनिस्टर को हम लोगों ने लेटर लिखा लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। इसी के लिए स्टूडेंट लोग भी अभी खतरे में है ना, वो लाइफ क्यों रिस्क लेंगे? अगर उसको एक साथ में जैसा सिस्टम किया है उसमें तो लाइफ रिस्क हो जाएगा। कितना एमएलए हमारा अभी कोविड में अटैक्ट है, कितना मिनिस्टर कोविड में अटैक्ट है, इवन देश का होम मिनिस्टर कैसा है मेरे को पता नहीं है। तो इस परिस्थिति में दीदी, आज के दिन में लगभग 70,000 पर डे पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, तो इसमें हम कैसे करेंगे? हम कैसे स्टूडेंट को खतरा में डालेंगे? तो लेटेस्ट फाइट इट। हाँ, एक बात ठीक है, कल आप अगर दिल्ली में जो प्रेजेंट है और जो नहीं है जाके एक प्राइम मिनिस्टर के साथ मीट से कर सकता है सोनिया जी, अगर इसको एडिट करे तो। लेकिन उसके बाद नहीं सुने तो हमको तो सुप्रीम कोर्ट में अपील करना है। विल बी वेटिंग, पंजाब चीफ मिनिस्टर यू टेक द लीड। हम लोग देखिए एक साथ में हम लोग अपील करेंगे तो आप लोग एक ही जगह से होना चाहिए। यस, 26, 27, 28, 29, 30 फर्स्ट को एग्जाम ना, फर्स्ट को एग्जाम है, इसी के लिए जल्दी से जल्दी करना है। काल परसों में ही करना है, नहीं तो नहीं होगा। पंजाब चीफ मिनिस्टर यू टेक द लीड, आप कर लो, हम लोग सब एक साथ में ही करेंगे, अलग अलग नहीं करके बेटर होगा। हेमंत जी, अगर उद्धव जी भी अभी नहीं है लेकिन सब पार्टी तो है, एक साथ में 6-7 स्टेट भी हम करें ना, तो अदर स्टेट, नवीन जी भी कल हम सुना है उन्होंने कहा कि हम लोग इसको पोस्टपोन करने चाहते हैं। और भी बहुत स्टेट है जो हमारे साथ नहीं सकता है, नहीं रह सकता है, लेकिन स्टूडेंट का इंटरेस्ट के बारे में सबको करना पड़ेगा। इसी के बारे में आज मीटिंग से तो इसका बारे में एक लीड लीजिए। दूसरी बात यह है कि कोरोना थोड़ा कमती होने का बाद एक डेपुटेशन पीएम का साथ मिलना चाहिए, प्रेसिडेंट का पास भी जाना चाहिए। और दिल्ली में जो लोग रहते हैं, सोनिया जी आप लोग तो दिल्ली में यू आर सेटल देयर, तो उधर में भी एक डेलीगेशन हम पार्टी से रिप्रेजेंटेटिव भेज देंगे प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को पास, जो स्टेट का बारे में जो बोलना है इसको बारे में जल्दी से जल्दी करना है। हमारा बोलता है नहीं देगा, अरे नहीं देगा तो हमारा टाका रुपया लेके चला जाता है और बोलता है नहीं देगा, नहीं देगा तो स्टेट चलेगा कैसे? नहीं सही बात, अभी मैडम जो एग्जाम का डेट इन लोगों ने डिक्लेयर किया है उसमें कोई एसओपी भी तो नहीं बता रहा है कि कैसे होगा नहीं होगा। नहीं वो क्या किया, नहीं हेमंत जी वो कल एक लेटर दे दिया, कल एक लेटर देके बोला है कि देखो आपका सारा देश भर यही जगह सेंटर होगा, वो सेंटर में इतना इतना 25.50 लोग 50 लाख इतना करीब स्टूडेंट एग्जाम में बैठेंगे। कैसे बैठेंगे? नो सोशल डिस्टेंसिंग, नो फिजिकली डिस्टेंसिंग, उसका लाइफ सिक्योरिटी है, उसका लाइफ का सिक्योरिटी बर्बाद हो जाएगा। अगर वो करियर के लिए जा रहा है तो उसको सिक्योरिटी भी मेरा हम लोगों को देखना कर्तव्य है। कैसे हम स्टूडेंट लोगों को जिंदगी खतरा में डाल सकते हैं? इसी के लिए सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं है, बहुत कुछ खुल जाएगा, पेरेंट भी है ना, पूरा पेरेंट भी है। एसओपी, एसओपी,
मिलेगी भगत सर प्रणाम गहलोत सर प्रणाम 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 अच्छा है कैसे है ठीक है गजेंद्र सिंह के कोई आज के साथ में है और हम लोग से वहां पर बातचीत के अनुदान कर सके मैं बोके का प्रणाम साथी में जो जानते थे लोग इसी उनसे भी गुजर रहे हैं और जब धर्म का ही बात करते हैं अगर डेमोक्रेसी मजबूत दिखती तब तो इसमें बातें करने का उपयोगिता देने को भी होती है कई सरकारी क्या होती है क्योंकि जब से सरकार बनी है क्षमता में तब से ही जो रवैया सरकार का है वो इस प्रकार का बन गया है कि कोई लोगों में भूल महसूस हो रही है कि गैर लोग इसको कहें तो गैर लोग सुनेगा क्या ऐसी स्थिति में आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट आगे सबको मानना की अर्थव्यवस्था की स्थिति का एक दुष्परिणाम था दुष्परिणाम तो इसके कोरोना भी आया था क्योंकि सरकार कदम उठाए गए तो कम से कम इंटर बहुत कम रहा देश का जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी प्राइम मिनिस्टर थे रात में उसने देखा कि सरकार की बैठी की बात हो गई थी तो इतिहास में हो गए थे वो आरटीएल कोरोना में जो स्थिति राज्यों की पूरी लड़ाई लड़ने का भी चलन लड़ रही है और केंद्र सरकार के वीडियो कॉन्फ्रेंस या कुछ भी नहीं हुआ जो हमने सुझाव दिए थे वीडियो कॉन्फ्रेंस के अंदर उन सुझावों को ध्यान नहीं दिया गया और अगर 20 लाख करोड़ का पैकेज घोषित किया गया वो भी खाली एक प्रकार से ड्रोन ड्राइवर भी है ड्रोन के आधार पर है ठीक है हमारे पास नहीं है कोई ग्रांट नहीं है सब्सिडी नहीं है और मैं समझता हूँ कि राज्य में इतनी बिगड़ती जा रही है जो हमने पहले के लिए जनता बजट पेश किया था कमिटमेंट हमारे थे सबको मालूम है कि उसके कारण से रेवेन्यू 49% रह गई है राज्यों की और बिना कैंडिडेट से हमें राज्य सरकारें जो कॉम्पिटेंट पूरा कर नहीं सकती हमें अपने बजट जो बनाया हुआ है उसमें कटौती करनी पड़ रही है और इसे भी नजर हमारे उठा रहे हैं तो अपना सभी समझा चला उसके कारण भी स्थिति बिगड़ गई सब जगह दुकान हो व्यापार हो इंडस्ट्री समाप्त हो गए बस चाहिएगा कि श्रमिकों में प्रॉब्लम है रेवेन्यू जाएगा तो तमाम पुलिस आखिर ने बातें बढ़ाई है वो हकीकत में है कि आज जीएसटी द्वारा किया गया केंद्र सरकार का आज हमारे स्टेट में करीब 6,090 करोड़ रुपए बकाया हुए हैं और उसका कोई जवाब नहीं है कोई हमने 25-30 जगह लिखा हुए प्रधानमंत्री जी को जवाब आते नहीं आज से अगर कोई मुख्यमंत्री पत्र लिखे तो जवाब नहीं आए तो फिर क्या उम्मीद कर रहे थे वादे किए गए थे जीएसटी को लेकर वो पूरे हो गए हैं हम तो मांग कर रहे थे 5,000 बढ़ाया जाए मांग किसे करें जब जो अभी जीएसटी बिजनेस है हम मंत्री वो भी मिल पा रही है हमने मांग की थी कि बोरिंग जो मिलती है जो हमारे संविधान में लिखा हुआ है एडीजीबी का हम कह रहे थे 3 कमेटी में 5 मिनट के लिए इसे डीजी देगा पहले वो क्या पसंदता नहीं लगा नहीं हो सकते पूरे हो सकते हमने सिंपल मांग करी मॉनिटोरियम की राज्य सरकार ने कर दे है बात बेटा ये नहीं सकते पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन से अन्य एजेंसी है खाली 6 महीने का मॉनिटरिंग चाहिए मॉनिटरिंग चाहिए उसकी पावर नहीं चल गई आरबीआई देती है रियल इन्वेंस में एडवांस देती है अपने आप कहीं ब्लैक बॉक्स कर दो कोरोना के अंदर उसकी पावर नहीं गई अपनी स्थिति ऐसी गंभीर राज्यों की स्थिति की बात मांग रहे थे इस प्रकार हम सरकार चुकाएंगे टाइम की वो सवाल हमारे सामने खड़ा है और अगर सीएसएफ की स्थिति
थी उससे जो पहले फॉर्मुला को गुजर दिया गया जो पहले आराम से पहले मिलता था तो उसकी अपना पहला पैदा करके खड़ी करती थी और उन्होंने जो फॉर्मुला मिला है वो रिप्लेस कर दिया उसे और ज्यादा मुश्किल पैदा हो गई कि राज्यों में सीएचएस के काम जो है वो भी पाएंगे और तो जो इतना बच्चा के लिए कोरोना में बिल्कुल कहते हैं कि उसने एक महीने में 8 करोड़ कर दिया एक महीने का तो सोच सकते हैं अगले महीने में क्या होगा तो चारों ओर से हम लोग गिर रहे हैं और सरकार को तो परवाह नहीं मान चुकी है ही सरकार को परवाह है सरकार गिराए गए जैसे उन्होंने कोरोना का भी चला मोटी भी चला राजा बीमारी आपके आशीर्वाद से बढ़ गया हम लोग जो सुनते रहते हैं कि महाराष्ट्र में झारखंड हो चाहे कोई राज्य हो उनकी पानी कहने लगे जब हम ये बातें सुनते हैं तो आप सोच सकते हैं कि इसमें क्या होगा इन स्थितियों हम लोग चाह रहे हैं चौकसी जिसमें मुझे बना हुआ है धर्म सरकार को पढ़ा नहीं कि क्या कितनी एक्सपर्ट कोई बात कर रहे देश के अंदर जिसको हमें स्कूटी दे दे आप जो गवर्नर ने हमें स्कूटी दे दे और जो पीएमपी जो एडवाइस दिए इकोनॉमिक के तुम ही अपने आ गई तब फिर भी सरकार को कोई चिंता नहीं है कोई मतलब नहीं आपकी जो कम लेंगे लोगों में सारी अगर हमें सरकार को इसके बारे में विचार नहीं करती कि स्कूटी नहीं क्या होगा आगे इज्जती बड़ी उठी होते जा रही है और हर फैंटी उठे हो रही पेट्रोल डीजल के दाम फिर बात आ गए हैं किस प्रकार से ऐसे ड्यूटी बढ़ाई जा रही है जनाब साहब शेयर पर सुरक्षा बढ़ाई जा रही है और 115 डॉलर प्रति बैरल भी लगा करके 19 डॉलर में आ गए जब लगातार प्राइस बढ़ रही है पूरा पहले केंद्र सरकार ले रही है दिल्ली में पूरी होता है राजीव मिलने वाला उनको कटौती हो रही है किस प्रकार से इतनी महंगाई है तो ये स्थिति में हम लोग कह रहे हैं और गवर्नमेंट ने जो काम किया वो इंडिया किया राजनीति में कोई गुजरा नहीं आपके आशीर्वाद से हम लोगों ने आपका सोशल कमिटमेंट भी पूरा किया एस के बढ़ाया हम लोगों ने और आज स्थिति है कि राज्य यहाँ पर पॉजिटिविटी की रेट जो है 3.8% है और सबसे अच्छी जगह आपका बाकी जगह परसेंट है फर्टिलिटी रेट जो है लगातार 1.34% है सबसे कम है देश के अंदर और तो और जितनी रेट जो है करीब 50,000 के एक्सपर्ट हो गए हैं और अपने ऑफर किया पड़ोसी राज्यों को भी गेहूं के साथ हमारे यहाँ से टेस्ट करा सकते हैं जिसको ये 79.27% है तो ओवरऑल हमारे कोरोना जो लेके हम लोगों ने काफी कुछ किया है उसका मैं समझता हूँ कि अच्छा इफेक्ट भी है जनता को सोशल सिक्योरिटी में हमने पेंशन भी काम है कि 6 महीने के लिए हम लोगों ने उनके लिए व्यवस्था करी लाख को 3 किस्तों में 3.5 हजार रुपए दिए केवल फ्री दिए हैं दाले फ्री दे रहे हैं परंतु स्थिति जो उनके बनी है उसको लेकर मैं चिंता हूँ कि आने वाले वक्त में अगर भारत सरकार ने टाइम की कदम नहीं उठाए तो स्थिति और बिगड़ सकती है अनुव्यवस्था बिगड़ सकती है क्योंकि अभी तक तो हमने इतना अच्छा काम किया है पब्लिक में जाते हुए थे सब प्रेस थे दानदाताओं के सहयोग से बाबालाओं के सहयोग से सोसाइटी आ गया है एक्टिविस्ट आ गया है कुछ कमी नहीं रखी लोगों ने करोड़ हजार सरकार हमारे भी कर रही है तो जिस प्रकार के हालात बना रहे हैं तो मेरे मामले में पहले भी आपने एक बार आकाश का पड़ा था तब आप वैसे भी मुख्यमंत्री में देखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर के पास प्राइम मिनिस्टर उस वक्त मैंने देखा कि बड़ा इतना भी बड़ा था काफी दिनों में स्वागत करी थी वक्त आ गया कि मैं मेट्रो के लिए आया मुख्यमंत्री साहब आ गए
विभाग में आपको मुझे मिले हमें इश्यू बनाना पड़ेगा। इश्यू बनाया मैं तो मैंने उनकी आने वाले रही डरावना है। इस मामले में कि यदि
चार महीने से पैसा नहीं दिए हैं और यदि कभी फैसला ले लिया जाता है कि जो कंपनसेशन की राशि उसे नहीं दी जाएगी तो उत्पादक राज्यों की हालत और बहुत खराब हो सकती है। दूसरा जो इशू है जिसके बारे में सुरेंद्र जी ने जो बातें कही कि जो पर्यावरण के संदर्भ में तो ये तो बहुत भयावह है कि यदि कोई उद्योग लग जाए और उसके बाद वो सारे कानून का नियम का पालन करेंगे। मुझे एक घटना याद आ रही है, जमुना किनारे एक मंदिर बना था और वो मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया और सुप्रीम कोर्ट ने आखिर में कहा कि कानून के हिसाब से गलत बना है लेकिन 70 करोड़ रुपये 150-200 करोड़ रुपये खर्च हो चुका है तो इसलिए इसको हटाया जाना तो ठीक नहीं है। तो उसी प्रकार से बात आएगी, यदि जो कानून बना है पैसा कानून बना है पर्यावरण कानून बना है और उसको पालन किए गए यदि उद्योग लग जाए और लगने के बाद यदि वो कानून का पालन नहीं करेंगे तो आखिर करके हम न्यायालय भी जाएंगे, कहा जाएगा कि भाई 70 करोड़ रुपये खर्च हो गया है लग गया है जो हटाया जाना राष्ट्रीय क्षति होगी। तो ये जो कानून आया है वो बिल्कुल ही गलत है। जो EIA जो ड्राफ्ट है उसका हम लोगों को कड़ा विरोध करना चाहिए। दूसरा जो किसी के मामले में जो मंडी का जो मुद्दा है जिसे कैप्टन साहब ने विरोध किया था और हम लोग भी भारत सरकार को पत्र लिखे हैं कि यदि इसको कोई भी मंडी में कहीं भी जाके भेजा जा सकता है और राज्यों को मंडी सुख लेने का अधिकार छीन जाएगा तो राज्यों को जहाँ राजस्व की कमी होगी वहीं हमारे छत्तीसगढ़ में करीब 80% जो कृषक हैं वो मार्जिनल फार्मर है और वो कहीं पंजाब में जाके या राजस्थान में या महाराष्ट्र में बेचने जाएंगे नहीं, उसको कहीं से मंडी में बेचना है तो उसका लाभ केवल व्यापारियों को बिचौलियों को होगा, छोटे किसानों को नहीं मिलेगा। इसलिए उसके मैं आवश्यकता नहीं समझता, उसको वापस लिया जाना चाहिए। तीसरा जो शिक्षा नीति के बारे में सभी लोगों ने बात कही, अधिकार के मामले में तत्कालीन मुद्दे के सभी मुख्यमंत्रियों ने जो बात कही है उससे मैं भी सहमत हूँ, चाहे वो राष्ट्रपति के पास जाना पड़े प्रधानमंत्री के पास जाना पड़े या फिर कोर्ट जाना पड़े लेकिन वहां तो जाना चाहिए। लेकिन उसके जो लॉन्ग टर्म में जो शिक्षा नीति जो लाए हैं उसमें हम लोगों को विचार करना चाहिए। जो शिक्षा नीति लाए हैं निश्चित रूप से ये राज्यों के बहुत ही घातक है क्योंकि जो नीति लाए हैं उसमें पहले कक्षा 1 से 5 तक प्राइमरी का था, उसके पहले 2 क्लास और 3 क्लास और जो दिए हैं जो आंगनबाड़ी उसको भी कर दिए हैं। तो ऐसे में वो आंगनबाड़ी को एक क्लास उसमें आप जोड़ देते हैं तो फिर इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे होगा, फिर शिक्षकों की भर्ती, मान लो 30,000 हमारे आंगनबाड़ी है तो 30,000 शिक्षकों की भर्ती भी करनी पड़ेगी और इस मामले में भारत सरकार ने कुछ नहीं कहा है। उसके स्कूल बिल्डिंग कैसे बनेगा, फिर वो क्लस्टर मिल करने की बात कर रहे हैं तो हमारे जो आदिवासी अंचल है वो दूर दूर मिले और उसके वैसे भी ड्रॉप आउट की संख्या बढ़ती जाएगी। तो ये जो नीति है ये बहुत ही भ्रामक है और पूरा सेंट्रलाइज करने की बात कही जा रही है। तो फिर जो हम अपने प्रदेश के बारे में कुछ बताना चाहते शिक्षा में जोड़ना चाहते थे अपने प्रदेश में जोड़ नहीं पाएंगे, इसलिए जो नीति जो बना है उसको विरोध किया जाना चाहिए। और फिर एक बात और कही जाती है, जैसे आप अभी हमारे यहाँ जो 8 सब्जेक्ट की है तो 20 डिग्री मिलती है, जो साइंस है वो 80 डिग्री मिलती है, लेकिन भारत सरकार अब जो नीति लाई है उसमें ये कह रहे हैं कि आप इकोनॉमिक्स भी ले सकते हैं, आप फिजिक्स भी ले सकते हैं। अभी स्थिति ये है कि हम अपने स्कूलों में कॉलेजों में जो सब्जेक्ट के जो टीचर हैं उसे बहुत मुश्किल से भर पाए हैं, दोनों अंचलों में तो वो उन विषयों के टीचर भी नहीं मिल पाते। ऐसे में जब अलग अलग सब्जेक्ट के एक साथ कोई भी जो स्टूडेंट है यदि वो अलग अलग विषयों को ले लेंगे, साइंस के भी और आर्ट के भी और कॉमर्स के भी, तो फिर इतने सारे शिक्षकों की भर्ती करना उसको उपलब्ध कराना ये तो और
वो बहुत ही खर्चीला होगा, लेकिन भारत सरकार इसमें वित्तीय व्यवस्था किस प्रकार की होगी इसके बारे में मौन है, जो इस विषय में भी हम लोगों को बहुत गंभीरता से विचार करने की आवश्यकता है। अभी सोया साहब ने बोर्ड ब्लॉक के बारे में जो बात कही है, और पूरे देश में जो स्थिति है वो प्राइवेटाइजेशन का चल रहा है, चाहे वो एयरपोर्ट का हो, चाहे वो रेल का हो, चाहे सेल का हो, जितने भी इंडस्ट्री है सबका निजीकरण कर रहे हैं। तो आज जो स्थिति बनी है, जो 70 साल में हमारी सरकारों ने जो विभिन्न संस्थान सार्वजनिक उपक्रम बनाए हैं उसको लगातार बेचते जा रहे हैं, तो अब जो आवश्यकता है वो इंडिया अगेंस्ट प्राइवेटाइजेशन, इंडिया अगेंस्ट प्राइवेटाइजेशन की लड़ाई हम सबको लड़नी पड़ेगी, क्योंकि केरल से लेकर जम्मू कश्मीर तक के जितने भी सार्वजनिक उपक्रम है उसे देखा जा रहा है और एक एक करके बेचते जा रहे हैं। हम राज्य के लोग चुपचाप बैठे देखते रहे हैं, कहीं कहीं विरोध हो रहा है, केरल के विधानसभा में पारित हो रहा है, कहीं और विधानसभा में पारित हो रहा है। इसे हम लोगों को सामूहिक रूप से लड़नी पड़ेगी। हमारे यहाँ भी छत्तीसगढ़ में किसी समय जब वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे तब हमारे यहाँ बालकों को बेच दिया गया, एल्यूमिनियम प्लांट था। अभी जो नगर नाग में जो स्टील प्लांट बना ही नहीं है उसे बेचने की सूची में उसे जारी कर दिया गया, उसमें रखा गया है। हम लोगों ने इसे विरोध पत्र लिखा है, इसे निजी हाथों में न बेचा जाए, लेकिन यदि ये बेचा जाता है तो हम लोग विरोध करें, क्योंकि रेलवे स्टेशन एयरपोर्ट सभी राज्यों के बिकने के खिलाफ में बहुत सारे राज्यों में निजी हाथों में चला गया है, बहुत सारे राज्य जाने वाले हैं। तो ये जो इंडिया अगेंस्ट प्राइवेटाइजेशन है इसको हमको लेके लड़ना चाहिए। हमारे पिछले जो कोर्ट मिनिस्टर आए थे तो उन्होंने कहा कि भाई हमारे राज्य में कोयला का खदान है, हमारे पास भी एक कोयला खदान नहीं है छत्तीसगढ़ के लिए, तो वो बोलते हैं कि जो नीलामी हो उसमें आप भी ले लीजिए, तो वो हमारे खदान है हम ही खरीदे। ये बात अतिथ्य है ना, तो ये पूरे जंगलों को उजाड़ के भी इस प्रकार किया जाएगा और निजी हाथों में बेचा जाएगा। उसका कहना है कि 50 साल में कोयले के रेलवे में ही आ जाएगा, तब तक दूसरे कोई चीजें आ जाएगी, लेकिन आज जैसे हम भले रॉकेट के युग में आ गए हैं लेकिन बैलगाड़ी समाप्त तो नहीं हुआ। यदि हम कितना भी दूसरे पावर के लिए दूसरे क्षेत्र में जा सकते हैं लेकिन कोयला आधारित जो पावर है उसके महत्व कभी कम होने वाली नहीं है, उसकी उपयोगिता बनी रहेगी। तो इस समय हम लोगों को इस मामले में लड़ाई लड़नी पड़ेगी। रोडवेज का उनको लगता है बाकी सब तो बोर्ड में वही एक समझदार है। पावर है सर, जापान में जितने न्यूक्लियर ये सब पावर बंद है वो सारे इंडस्ट्री बंद हो गए मालूम है। ऐसा नहीं है, ये लोग जगह बना करके चोरी कर डकैती काटने की तैयारी कर रहे हैं। ये सब सारी चीजें हैं जो जीएसटी के मामले में मैं फिर से कहूंगा कि यदि आप नहीं दे सकते तो राज्यों को फिर से वो अधिकार देना चाहिए जो औद्योगिक जो हमारा उत्पादक राज्य है उसे कम से कम जो उत्पादन के जो पॉइंट है उसमें हमको टैक्स लगाने की अनुमति मिलना चाहिए कि भारत सरकार नहीं कर सकती, वो अधिकार हम लोगों दिया जाना चाहिए। अभी प्रजातांत्रिक मूल्यों की जहां तक बात है सभी लोग चिंता जाहिर कर रहे हैं, सभी मुख्यमंत्री जितने भी आईटी है सीबीआई है ईडी है जिसका जिस प्रकार का दुरुपयोग हो रहा है वो सभी प्रदेश के मुख्यमंत्री इसको महसूस कर रहे हैं उस दबाव को, लेकिन इस मामले इस लड़ाई में अशोक गहलोत जी को मैं बधाई देना चाहूंगा कि एक महीने के लंबे समय तक के वो लड़ाई लड़े भी और सफल भी हुए और उन्हें टक्करी देने में सफलता मिली। इस कारण से मैं अशोक जी को बहुत बधाई देता हूँ, उनकी सूझबूझ को बधाई देता हूँ कि वो जिस प्रकार से नॉर्थ ईस्ट में कर्नाटक में सफल हुए लेकिन राजस्थान में वो परास्त हुए हैं, तो वो जो अवैधानिक कृत्य कर रहे थे उसको रोकने में उसके
अशोक जी को सफलता मिली, उनके साथियों को सफलता मिली, जिसके लिए मैं बधाई देता हूं। और इसी प्रकार से ये जो फेडरल स्ट्रक्चर है उसको बनाए रखने के लिए हम सबको मिलजुल के काम करना चाहिए। मैं इन्हीं शब्दों के साथ, चूंकि बहुत सारे विषय आ चुके हैं, आपका उस पर क्या राय है कि नया टैक्सेशन सिस्टम लाए हैं फेयरलेस, और ये जो नए अभिचार पर उन्होंने घोषणा किया है कि अब जो टैक्स कलेक्शन वाला सिस्टम जो नए तरीके से इन लोग इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें भी बहुत बड़ा झोल है। कल इसमें तो चर्चा होगी ना, कल तो बुलाए डिप्टी मिनिस्टर को। हाँ, इनका कहता है, इनका कहना है कि आप कंप्यूटर के द्वारा लोगों का ऑफिसर लोगों का चयन होगा। अरे ये तो मैन ह्यूमन बीइंग ऑपरेटेड सिस्टम है, उसमें कभी बड़े लोगों का नाम ही नहीं आएगा, सारे छोटे छोटे लोग, छोटे छोटे व्यापारी लोग उसमें फंसेंगे। और इनका बड़ा स्ट्रेटेजिकली ये है कि अपने बड़े बड़े सहयोगियों को बैंकों का फायदा और टैक्सेशन का चोरी कराने का एक रास्ता ही तैयार कर रहे हैं। देखिए, जो बैंक इंदिरा जी के समय में आम जनता के खोला गया है, अब वो बैंक धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं, बैंकों में डकैतियां भी हो रही है, और बैंक है वो केवल बड़े लोगों के लिए बन जाएगा, ये स्थिति है। तो इसमें तो हम सबको गरीबों को तो कोई लोन हमारे यहाँ वो भी बंद हो रहे हैं, इसलिए बहुत सारे इश्यू है। आर्थिक जो मुद्दे हैं उसकी तरफ से ध्यान हटाने की पुरजोर कोशिश वर्तमान सरकार कर रही है, और हम लोगों को आर्थिक मुद्दों को लेकर, चाहे मजदूर हो, चाहे किसान हो, चाहे बेरोजगार हो, चाहे आदिवासी हो, चाहे अनुसूचित जाति के लोग हो, चाहे छोटे व्यापारी हो, इन सबके मुद्दों पर व्यापक रूप से राष्ट्रीय स्तर पर अभियान चलाते हुए हम लोगों को काम करने होंगे, ऐसा मैं महसूस करता हूँ। मैडम, आपने समय दिया और सुझाव दिए, इसके लिए मैं आपको हृदय से धन्यवाद देते हुए अपनी बात समाप्त करता हूँ। ऑनरेबल ऑनरेबल प्रेसिडेंट, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ द बंगाल ममता बनर्जी जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ महाराष्ट्र श्री उद्धव ठाकरे जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ राजस्थान अशोक गहलोत जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब श्री डॉक्टर अमरेंद्र सिंह जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर छत्तीसगढ़ भूपेश बघेल जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ झारखंड श्री हेमंत सोरेन जी, आई वोट नॉट ली वेलकम यू ऑल, आई हैड ऑल योर स्पीचेस, आई एम वेरी हैप्पी दैट दी ऑनरेबल कांग्रेस प्रेसिडेंट कॉल्ड the like-minded chief ministers, Congress chief ministers and like-minded chief minister. First of all, I would like to say that the initial remark that has been made by Honorable Chief Minister of West Bengal is a very serious issue. We are at a different footing when our Honorable Chief Minister of West Bengal came to Chennai. The issue was also raised to her. The NEET exam, which has been proposed by the government of India, has been opposed by our government and also DMK party. The reason is that we are conducting the exam in the state board. The government of India conducting NEET exam on the basis of CBSE. Our poor children belonging to the villages, scheduled caste, scheduled tribe, OBC children, who are studying in government schools, then on the basis of the mark obtained in 12th class, the scheduled tribe people who are getting medical classes, engineering courses, scheduled caste children are getting, rural people are getting. Today, when the NEET exam came, the rural people have been eliminated. The people who studied in the state board have been eliminated. The child, children belonging to the richer class who studied CBSE, they are getting collected.
7 children committed suicide in Tamil Nadu. When the board exam was announced, NEET exam was announced, for the last 3 years, 7 children committed suicide, failing that they did not pass the exam. After the exam they failed, they committed suicide. Therefore, our Congress government in Puducherry and also the DMA party took a stand that NEET exam is to be scrapped, and we wanted on the basis of the mark obtained in the 12th class, the children should be admitted in the medical course and also in the engineering course and other professional courses. Why NEET exam should be conducted? The basic question is that. Therefore, madam, I join with all the honorable chief ministers of the Congress group states and other supporting group states. We will all join together and fight the battle in the Supreme Court, and we will try to get justice for our children during this COVID pandemic situation. Conducting exam will lead to increasing COVID cases in the country. Lot of children will be affected, and some of them will be severely affected. Who is responsible for it? The government of India is responsible for it. Therefore, the government of India should review it. If they are, I wrote a letter to Honorable Prime Minister yesterday. I told him that postpone the examination, as far as our state is concerned, cancel the examination. But madam, I will join with them. We will go to the court. I agree with the Honorable Chief Minister Nishbaga. We will jointly fight the battle against the central government on this issue. Madam, during this COVID situation, ours is a small state, but our revenue has dropped. In the month of March, we got nearly 30% of it. In the month of April, it was 45%. In the month of June, it was 55%. In July, it is 60%. 40% revenue shortfall in there. And I am a member of the GST Council. I attended so far right from Madhu Jaitley, today, Madam Nirmala Sitharaman, there were 33 meetings I attended as the Finance Minister of the state. I raised several issues along with the Honorable Chief Minister of Punjab, Honorable Finance Minister of Punjab, Honorable Finance Minister of Rajasthan, and also Honorable Finance Minister of West Bengal. We jointly raised several issues. But it was a solemn commitment given by the government of India. In the bill, in the GST bill, that the government of India will compensate for 5 years all the states, the loss of revenue incurred to those states. That if we are allowed to freely tax our people, we know how to raise the resources, how to raise the revenue. But that power has been taken over by the government. Though it was brought by our government, it was one tax, we wanted that one tax, and for the people, in a simple way. But they totally messed up, and they said, 0%, 5%, 12%, 24%, then 32%, and 54%. By doing this, the government of India is getting revenue, and the state is not given due compensation. Then, how can Madam the Attorney General give an opinion when it was a solemn commitment given by the government of India in the Parliament and also to the states in the GST Council that 14% compensation will be given to all the states and by country? Irrespective of the fact whether the government of India makes revenue,
Minister said, he said, you have to control COVID. I told him, give us money. There is a money to the
situation, Government of India should never any fund the states. Give money to the state for the survival of the people of the state. Because the job loss is more than 40% in our state. But ours is a producing state. Our money goes to consuming state in the name of the GST. We are at loss. We are not being compensated. Therefore, kind of this high time that we should join together and raise our voice together. Whenever the Government of India will come to census, at least they will, after hearing it, they will understand that the approach and readers are together. Thank you. Thank you. Well, I think I must thank you all for participating in this video, for particularly because we take very short notice. From what I hear from all of you, it is quite clear that we, unless we make an issue of the problems facing the state and therefore the people, government is not going to take any notice of our individual pleas, or our letters, or your letters. And therefore, as Dr. Thakurji has said, and all of you have said, we have to fight together against injustice meted upon the states and the people, like this government. As far as going to the Supreme Court, I gather that all of you are agreeable? Yeah. Yes, we are agreed, yes. Yeah, yes, we are all. Mataji, maybe you can also coordinate or get in touch with other chief ministers. We, of course, will do it with our own. But if you can. Okay, I can talk to other chief ministers also. Yes, yes. So that we are all together. And it would be much more effective. Let me try, yes. So finally, thank all of us again. I also feel that we should meet more often, as chief ministers, of course, leaders of like-minded parties, but chief ministers more 2-3 times in a year or even more so, because it's becoming very important now to stick together and fight together. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much.